ओके, तो ये आवाज़ सुन रहे हो, टिकर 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 टिकर, तो इसको मैंने फाइंड आउट कर लिया कि ये कहाँ से आती है। ये जो अपना क्लच होता है ना, यहाँ से दिखाता हूँ, अच्छे समझ में आएगा। आ रही है आवाज़ अभी? ये है क्लच का। तो क्लच अगर हल्का सा अगर टाइट हो जाए, मैं जैसे पैर रखता था क्लच पे, ये आवाज़ बंद हो जाती थी। तो ये देखना, मैं हल्का सा यहाँ से हाथ से टाइट करता हूँ इसको, ये। तो अपन ये इसको इधर खींचोगे तो आवाज़ आ जाएगी, और इसको इधर करोगे तो इसको मैं हल्का सा टाइट कर देता हूँ। एक ख़त्म। अगर वो एक वापस करता हूँ डाउन, दो डाउन कर देता हूँ तो परमानेंट हो जाएगी। तो एक इतना पहले ही था, एक और चढ़ा देता हूँ बस, ज़्यादा भी नहीं करना डाउन, ये तो दिक्कत क्या हो जाएगी कि क्लच प्लेट खा जाएगा आपको। तो ये ऑटोमेटिक ढीला ना हो उसके लिए ये प्लास्टिक का गुट्टा इस पर लगाया जाता है, इस तरह का। ये आसानी से निकल जाता है, ये मैंने निकाल के दिखाया था आप लोगों को। तो अभी इसको ऐसे लगा दो तो ये यहाँ लॉक हो जाता है, ये निकलता नहीं है, इसकी वजह से ढीला नहीं होता मतलब। ये बात है भाई। बाकी इसकी ओवरऑल पोजीशन वहाँ होती है।